हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग समस्त को शुभ संध्या। मु रुद्र माधव चक्रवर्ती आप समस्त आजिकार न्यू छोट ब्लॉग रे स्वागत करुच्ची। आमती बहुत दिन हो जाता मुझे ब्लॉग कर नी पढ़ापढ़ी भी चलती आमती किसी प्रोब्लेम थिला से मुझे ब्लॉग कर पार नी। बर्तमान देखो मुझे साइक्लिंग करुच्ची। आशा करुच्ची आपण मैंने समस्ते भलरे थे आमती भलरे था। तो चलतु फ्रेंड्स आज का ब्लॉग को आम यू स्टार्ट करवा। देखु धान धान पाचिला सबुआड़े धान पाचिला सेपटे सनसेट बहुत सुंदर देखा आटा गोटे खला ये मैक्सिमम गाँ लोक मैंने बेंगला करती बेंगला बेंगला कहते ना या तो आप आगु देखिथे एम तो जाइए सब धान काटिकी रखाई बेंगला कराब। सब ऑलरेडी बेंगला सरची नहीं कि ठेसर ठेसर रे करागला ना कौन। हे धान गुड़ा पाचिनी है से गुड़ा पाचिनी का धान से गुड़ा किरुअर बोधे खलार परिवेश काली छाड़ी बहुत दिन छाड़ा ना। आजिकल ना पूरा आगे जमी थी धान किलोटा ना केते अच्छी कि 10 टंका 7 टंका 9 टंका 10 टंका मन इच्छा। ये रखाई धान बर्तमान मुझे ये खला एटा कहते सांटांगर आम गाँव आउ गोटे अच्छी बटांगर खला सेटा से ऊपर ऊपर आड़े अच्छी गाँ ऊपर आड़े तपटे आसती देखो एमती किसी परिवेश तो देखिले। तो चलतु तो साइकिल तो नहीं आसती टे बर्तमान साइक्लिंग करवा। सेपटे गोरु गाई मैंने आसिले पड़ेगा साइकिल से आया गोरी पटे धान किसी पाचिला किसी पाचिनी अधा अधा पाची अधा अधा पाचिनी सेपटे तो सनसेट हो सारे छोट छुआर साइकिल मजा गुड़ पहुँचुनी कि चलाऊँ केमती देख पूरा प्रो सेपटे पिला माने खेलुचंती फुटबॉल छोट छोट पिला माने देखंतु अब मने अच्छी आम जो खेलुलु दी जन जो सामना सामनी फुटबॉल टाक देखा माने खेल हुए से कहते चांगी देवी तो चांगी देवी हे देला चांगी देला देखो माने गुड़े बाजिब ना दी जन जो फुटबॉल टाक मारुवे बाई चान्स जन गुड़ आउ जन को बाजे तो कहते चांगी देवी
ଆସିଲେ ଆସିଲେ ଆସିଗଲେ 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 ଓ ପଛଆଡ଼େ ତ ପିଲାମାନେ ଫୁଟବଲ୍ ଖେଳୁଛନ୍ତି ଆଉ ମୁଁ ସାଇକ୍ଲିଂ କରିବା ପାଇଁ ଆସିଥିଲି ଟିକେ ଟିକେ ସାଇକ୍ଲିଂ କରୁଛି ଆଜି ବେଶୀ ସାଇକ୍ଲିଂ କରିହେଲାନି ଆଉ ଟାଇମ୍ ବି ଆସିକି ହେଇଗଲାଣି 5:30 5:30 ହେଇନଥିବ 5:15 ମେ ବି 5:15 ତ ପିଲାମାନଙ୍କର ଚାଲିଛି ଫୁଟବଲ୍ ଖେଳ ଏଠି ଦେଖୁଛି ତ ଠିକ୍ ଅଛି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ମୁଁ ସାଇକ୍ଲିଂ କରେ ହିରୋ ହିରୋ ବାସ୍